यार रंगदुम ले भी आ गया। तो रंगदुम में आज करेंगे यहाँ पे हम स्टे और कल निकलेंगे हम संस्कार के लिए। यहाँ आज हमारी स्टे। या मजा रंगदुम ले भे मजा स्टे जो से जगह ले भैया। तो आज करेंगे हम यहाँ पे स्टे। बनाने जा रहे हैं चिकन रंगदुम में। आज हम यहाँ रंगदुम में फंसे हुए हैं, सब लेटे हुए हैं। देखो थक गए हैं बंदे हमारे। या तामे रंगदुम ला जान होले नहीं होते। एक चिकन दो गया, एक चोंग लाम दो दिया। नासिर खान इन हो गया, वन मैन आर्मी। एक मना ज़बरदस्त। आज दिन भर बहुत काम किया और अभी खाना भी बना रहे हैं ज़बरदस्त तरीके से। आज सुबह का कंडीशन है, देखो यहाँ पे ऑलमोस्ट 3 से 4 इंची बर्फ़ फिर से पड़ा हुआ है और हमें ज़ांस्कर छोड़ने की उम्मीद जो है यहीं पे ख़त्म मुझे लग रहा है। mana lu seputang lu hey बहुत तेज हवा चल रही है रंगदुम में, आप देख सकते हैं। Paham dulu, pahamin dulu. Ya, penjela side la juk sinam korto du gya. यहाँ से आगे जाने की इजाज़त नहीं है। देखो पुलिस वालों ने यहाँ पे रास्ता बंद कर रखा है। टाइम चंदू 12 निमे या लुंग्सबो दक्सा बंद हो गया। मौसम भी थोड़ा सा साफ हो गया है। आदिल भाई क्या कहना चाहते हो आप? क्या उम्मीद है आगे का? क्या उम्मीद तो बदल गया है। उम्मीद आप कह रहे हैं कि उम्मीद जो है वो उम्मीद बदल गया है। आगे हमारा करीम साहब क्या बोलना चाहता है? आज फिर से यहाँ पे हमें स्टे करना पड़ेगा जितना हमें लग रहा है, क्योंकि
जो जेसीबी यहाँ से गया है वो भी वापस आया। और सुनने में आया कि जो अबरन साइड से जो जेसीबी आ रहे थे वो भी वापस गया हुआ है। इनका कहना है कि विजिबिलिटी जो बहुत कम हो गया है हवा की वजह से। नज़ारा आप देख सकते हैं। अभी दिन का 12। ठंड तो यहाँ ज़्यादा नहीं है। हाँ जी, ठंड बहुत कम है लेकिन हवा चल रही है यहाँ पे बहुत तेज़। हवा की वजह से यहाँ पे विजिबिलिटी बहुत कम हो जाती है स्नो ब्लिज़र्ड्स के कारण। और आगे आगे आप देख सकते हैं, ये पेंजिला की तरफ आप देख सकते हैं कैसा मौसम है। देखो आगे का अपडेट हम देते रहेंगे। अभी आप लोग देख सकते हैं आगे क्या हाल चाल है। से आप लोगों को वीडियो बना रहे तो थोड़ा सब्सक्राइब भी कर लिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सब्सक्राइब करो, शेयर करो और लाइक भी करो साथ में, ताकि हमें थोड़ा सा क्या मिले, मोटिवेशन मिले और आगे भी हम अपडेट देते रहेंगे, छोटे छोटे वीडियोस आपको देंगे। हाँ बोलिए, ज़रा बोलिए। बोल दिया मैंने। हाँ, क्या कहना चाहते हो आप? तुम तो आपको मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? कल तक हमें छोड़ देंगे इंशाल्लाह। करीम का क्या कहना है? हम जहाँ रुके हैं अचो अजंग सिरिंग के घर पे रुके हुए हैं और वहाँ पे बहुत अच्छा इंतज़ाम है, बहुत अच्छा, बहुत हमें मेहमान नवाजी हुई है और अभी भी हो रही है। तो हमें बहुत अच्छा लगा रंगदुम में। हमने ये नहीं सोचा कि रंगदुम जैसे जगहों पे रोटी खाएंगे, दाल खाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल सर, जाके आराम से दाल रोटी खाएंगे वहाँ पे। हमने ये नहीं सोचा था कि रंगदुम में हमें कुछ ऐसा फैसिलिटीज़ मिलेंगे, लेकिन कल रात को हमें अच्छा खासा खाना मिला। फिर रात को सोने के लिए अच्छे खासे हमें कपड़े भी मिले, रज़ाई वगैरह। चाय भी हमें बना के दिया। सुबह सुबह हमें चाय भी थर्मोस में ला के दिया, नमकीन चाय ऑफ़र किया, फिर रोटी, सब कुछ। बहुत हम शुक्रगुजार है अचो सिरिंग दोरजे का। बहुत ज़्यादा स्लिपरी है, देखो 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 देखो। आओ यहाँ पे एक स्कूल बस भी है रंगदुम में। देखो ऑनरेबल MP लद्दाख अंडर MPLAD स्कीम फॉर गवर्नमेंट मिडिल स्कूल रंगदुम कारगिल के लिए दिया गया है। देखो और आगे जियो की तरफ से टावर, यहाँ का जियो का टावर और साथ में एयरटेल का भी है ये शायद। तो यहाँ पे कम्युनिकेशन जो है वो बहुत अच्छा है। क्या लगता है? बहुत ही अच्छा है। रिमोट एरिया है। टावर, नेम ऑफ द विलेज रंगदुम, नेम ऑफ USB MS रिलायंस जियो इन्फोकॉम लिमिटेड। 4/11/2020 को ये इंस्टॉल हुआ है यहाँ पे। यहाँ पे हम ठहरे हुए हैं इस घर में, अचान सिरिंग दोरजे का घर। यहाँ पे लंच का इंतज़ाम हो चुका है फिर से और सब तैयार है लंच के लिए। देखिए हमें यहाँ पे आज कल से मिल रहा है।